देख सकते हैं ये सुपर स्प्लेंडर BS6 है जो अभी सिर्फ चली हुई है 1644 किलोमीटर और इसका आपको हम साउंड सुनाते हैं। जिसे आपको लग रहा है ये साउंड कैसा बना रही है, इसको हम आपको अभी प्रॉब्लम दिखलाएंगे कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम थी और इसको कैसे ठीक करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ये चेन टेंशनर है जो चेन को टाइमिंग चेन को टाइट करके रखता है। जैसे इसके कारण ये इस बाइक में ये इंजन साउंड बनाने लग गया था। जैसे आप देख सकते हैं हमने ये न्यू ले लिया है, इसकी पार्ट नंबर ये है और 280 रुपये की MRP है इसकी। और जैसे हम अभी से चेंज करके आपको दिखाते हैं कि बाइक का साउंड किस तरीके से बदल जाता है। पहले इस 10 नंबर बोल्ट को खोलना होगा हमें। जैसे हमने ये बोल्ट खोल लिया है और बोल्ट के अंदर एक ओरिंग आती है और इस 10 नंबर बोल्ट आता है। उसके बाद हमें इन 8 नंबर बोल्ट को खोलना है। हमने दोनों बोल्ट खोल लिए हैं और अब लिफ्टर को आपको बाहर निकाल के दिखाएंगे। इसमें बनना है इस तरीके से इसका लिफ्टर देख सकते हैं आप, पूरा दब चुका है और इसकी एक पैकिंग आती है। इस पैकिंग को हमें लगाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहाँ से ऑयल लीकेज हो सकता है। अब इसे हम साफ कर लेंगे कपड़े की मदद से। और ये हमने न्यू लिफ्टर निकाला है। ये चेन टेंशनर है, ये हम इसे पट्टी को निकालेंगे तो ये जो इसका हिस्सा है ये टाइट होके खुल जाएगा। तो जो चेन है अंदर उसको चेन के ऊपर टेंशनर दे देगा, उसको दबा के रखेगा चेन को। तो हम इसे अब लगाते हैं। लगा दी। अब इसे हम लगा के आपको दिखाते हैं कि कैसे इसका साउंड चेंज हो जाता है। इस पट्टी को हमें निकालना है और ये अब चेन का टेंशनर जो है वो टाइट हो चुका होगा। उसके बाद हमें ओरिंग को लगाकर उस 10 नंबर बोल्ट को कसना है। उसके बाद हम आपको बाइक का साउंड की आवाज़ सुनाएंगे, बाइक का साउंड सुनाएंगे किस तरीके से बाइक का साउंड चेंज हो चुका है। बस ये अब हम बाइक को स्टार्ट करेंगे। जैसे आप देख सकते हैं कि बाइक का साउंड किस तरीके से चेंज हो चुका है। जो इसका नॉर्मल साउंड था वो वापस से हो चुका है। तो ये था आज के वीडियो में आपको जिसे हमने बताया कि किस तरीके से इस तरीके का साउंड आया तो किस तरीके से हम इसे ख़त्म कर सकते हैं।